गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं माउस, वायरलेस माउस। इसकी रेंज है दोस्तों 2.4 रेंज है इसकी दोस्तों। अभी हम चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये रहा मेरा पीसी है, ये हमारा पीसी है दोस्तों। अब चलो हम आगे चलते हैं इसको अनबॉक्स करने। चलो दोस्तों, ये देखो दोस्तों, देखिए दोस्तों ध्यान से, ये है मेरा पुराना माउस। जो इसकी डोरी नहीं होती, देखो दोस्तों, ये आगे की टूट चुकी है, तो मैं ये अच्छी तरह काम नहीं कर रहा था, मैंने नया ले लिया। हमने लिया, इसकी प्राइस तो है 500 प्राइस है, 500 का इसकी प्राइस है 500। अभी चलो हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जो इसके पीछे लिखा हुआ है तो पढ़ सकते हो। अभी हमको सीधा अनबॉक्स करना है। देखिए दोस्तों, चलो हम इसको अनबॉक्स करते हैं अभी। अच्छा दोस्तों, चलो हम अनबॉक्स करते हैं इसको। चलो हम अनबॉक्स करते हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखो, जो ये है यहाँ पे ये मिलता है। अभी हमको यहाँ पे रख के अनबॉक्स करना पड़ेगा। पहले अपना कीबोर्ड सेट कर लेते थे। ये देखिए दोस्तों, ये है हमारा वही वाला हेडफोन जिसमें हमने वीडियो बनाई थी पिछली बार, जिसके ऊपर वीडियो बनाई थी हेडफोन के ऊपर। ये रहा वो हेडफोन, बहुत अच्छा चल रहा है भाई, क्या बताऊँ, इसकी आवाज़ भी चलता होगा। चलो दोस्तों, ये देखिए, हम निकालते हैं इसको आराम आराम से। ये देखिए दोस्तों, ये है इसका बॉक्स अनबॉक्स। अच्छा, ये भी आ गया। चलो दोस्तों, ये भी है दोस्तों, इसकी ये है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे बहुत कुछ यहाँ पे मिल जाते हैं। ये इसकी वो डालने की पिन, उसके अंदर हमको यहाँ पे मिल जाता है। और ऑन ऑफ ऑप्शन, ऑन ऑफ ऑप्शन तो नहीं है शायद से इसमें, है नहीं। चलो दोस्तों, आगे आके देखो इसको, मतलब कि आगे करता हूँ। जो ये हमारा सिस्टम है, ये अब इसको साइड में कर देते थोड़ा। दोस्तों, अभी हम आते हैं अपने पीसी के पीछे। तब तक के लिए इतने चलते हैं हम पीसी के पीछे। तब तक के लिए वेट करना पड़ेगा आपको। ओके गाइस, कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। हेलो गाइस, हमने अभी डाल दिया है, देख लो। देखो दोस्तों, हमने यहाँ पे डाल दिया है अभी। ये देखो दोस्तों, जो ये आपका माउस है, अभी दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, हमारा माउस हो चुका है अभी ऑन। जो ये हमारा माउस है, इसका हम थोड़ी लाइट ओपन कर देते हैं। ओपन लाइट नहीं कर सकते शायद से। हाँ, देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पे अभी हो रहा है। देखिए दोस्तों, ये है मेरे को, आपको दिख नहीं रहा होगा अच्छी तरह। ये देखिए दोस्तों, जैसे कि ये नहीं है जहाँ पे आपको ये लगाना है, ये यहाँ पे आपको लगाना, आपको दिख नहीं रहा होगा, जहाँ पे कीबोर्ड का होता है, इसके नीचे। ओके गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, वीडियो पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और मैं गेम की सीरीज़ ज़रूर चालू करूँगा दोस्तों, गेम की सीरीज ज़रूर चालू करूँगा, पर आपको बताना होगा मैं कौन सी गेम खेलूँ, वही गेम खेल लूँगा। तब तक के लिए है